नमस्कार किसान दोस्तों, मैं हूं आपका अपना किसान दोस्त भरत जाट। अपना किसान दोस्त यूट्यूब चैनल पर आपका बहुत बहुत स्वागत है दोस्तों। आज हम 245 मेसी फर्गूसन का रिव्यू करेंगे, साथ ही इसकी क्या क्या विशेषताएं हैं, विशेषताओं के बारे में जानेंगे दोस्तों। इसके एवरेज के बारे में जानेंगे, साथ ही इसकी कीमत के बारे में भी जानेंगे दोस्तों। तो दोस्तों, वीडियो शुरू करने से पहले सभी से मेरा एक निवेदन है, जो भाई नए हैं या पहली बार हमारे चैनल पर आए हैं, उनसे विनम्र निवेदन है कि हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लें और पास ही घंटी के निशान को भी दबा दें, ताकि जब भी हम खेती बाड़ी और किसानों से जुड़ी वीडियो डालें, उसकी सूचनाएं आप तक मिल पाए। तो चलिए दोस्तों, शुरू करते हैं। देश की कृषि को बल देने वाला एक अहम वाहन है ट्रैक्टर। आइए जानते हैं कि देश की तरक्की में अहम योगदान देने वाले ट्रैक्टर के बारे में। तो दोस्तों, ट्रैक्टर एंड फार्म इक्विपमेंट्स लिमिटेड नामक यह कंपनी 1960 में स्थापित हुई थी। चेन्नई स्थित यह कंपनी टॉप 10 ट्रैक्टर्स की लिस्ट में दूसरे स्थान पर काबिज है। मेसी फर्गूसन 245 DI दोस्तों 47 HP रेंज की ट्रैक्टर की श्रेणी में आता है दोस्तों। इसका इंजन 3 सिलेंडर इंजन है और सीसी की अगर बात करें तो 2700 सीसी का इसमें पावरफुल इंजन है। इस ट्रैक्टर की आगे की लाइटें काफ़ी अच्छी हैं दोस्तों, रात को उजाला काफ़ी अच्छा देती हैं। इसमें जो कूलेंट यहाँ पे डाल सकते हैं दोस्तों, जे सीरीज़ में यह ट्रैक्टर आता है दोस्तों। 245 DI मेसी फर्गूसन हाई लिफ्ट इसमें है दोस्तों, और बोनट खोलने के लिए इसमें यहाँ पर बटन दिया हुआ है दोस्तों। और दोस्तों, यह ट्रैक्टर आगे का जो बम्पर है दोस्तों काफ़ी अच्छा है, इसमें बम्पर भी है और काफ़ी मजबूत है। इसमें आगे के अगर टायर की अगर बात करें तो 616 के इसमें आगे के टायर, पीछे के टायर दोस्तों 13/6/28 के इसके पीछे के C8 के टायर है दोस्तों। इसमें 35 किलो की दोस्तों प्लेट लगी हुई है। इससे ट्रैक्टर है जो वो पहिए कम घुमाता है। इसमें जो क्लच है दोस्तों ड्यूअल क्लच है, ड्यूअल क्लच इस ट्रैक्टर में है दोस्तों। और इसमें हैंड ब्रेक जस्ट पास में ही है दोस्तों, तो सीट से आराम से इजीली आप इसमें प्रयोग कर सकते हैं। इसका जो पैर रखने का पैरदान है काफ़ी अच्छा है। चलिए दोस्तों, ऊपर चल के पूरा रिव्यू करते हैं। इस बटन के द्वारा इंडिकेटर चला सकते हैं और नीचे गोल बटन है, यहाँ से आगे की लाइटें चलती है दोस्तों। यहाँ ऑयल मीटर है और इसके नीचे बैटरी चार्जिंग मीटर, यहाँ हावर्स एंड स्पीड का मीटर दोस्तों। और यहाँ पर आप तापमान देख सकते हो, नीचे फ्यूल देख सकते हैं दोस्तों। स्टीयरिंग इसमें पावर स्टीयरिंग भी आती है और मैकेनिकल भी आती है दोस्तों। और यहाँ पर हैंड रेस्ट है दोस्तों, काफ़ी अच्छी है। आवाज़ इस ट्रैक्टर की काफ़ी अच्छी है दोस्तों। यहाँ से आप हाइड्रोलिक के लिए प्रयोग कर सकते हैं इस लिफ्ट को। और सामने आप 2 छोटी लिफ्ट देख रहे हैं दोस्तों, वहाँ से आप इसको बुआई के लिए आप उसमें सेट कर सकते हैं। टिलर को कितना गहराई में लगाना है, वहाँ से आप इसको जैसा चाहे जैसा सेट कर सकते हैं। इसमें गियर्स की अगर बात करें दोस्तों, तो इसमें 8 फॉरवर्ड गियर्स हैं और 2 इसमें रिवर्स गियर है। और हेवी लो का गियर जस्ट पास में ही दे रखा है दोस्तों, यहाँ से आप इजीली लगा सकते हैं। इसमें जो ब्रेक के पेडल हैं दोस्तों वो नीचे हैं और फुट रेस है वो सामने है दोस्तों। इससे ट्रैक्टर चलाने में काफ़ी आसानी रहती है और अच्छा ट्रैक्टर चलता है दोस्तों। अब बात करते हैं पानी की बाटल रखने की। जस्ट सीट के पीछे ही पानी रखने का बाटल का दिया हुआ है और उसके बोनट के पास में दोस्तों टूल बॉक्स है। इस ट्रैक्टर की एवरेज की अगर बात करें किसान दोस्तों, तो वह 3 लीटर से 3.5 लीटर हकाई में यह ट्रैक्टर खाता है। और दोस्तों, थ्रेशर पर यह 3 लीटर से 3.5 लीटर के बीच में डीजल खाता है। इसमें दोस्तों साइड लिंगें काफ़ी मजबूत दे दिए हैं और सपोर्टर भी काफ़ी अच्छे मजबूत हैं। इससे टूटने का खतरा भी नहीं रहता है दोस्तों। और दोस्तों, अब बात करते हैं इसके हीज की। तो हीज में दोस्तों इसमें 5 होल दिए हुए हैं, तो जैसा चाहे जैसा आप इसमें सेट कर सकते हैं। और इसमें पत्ती में दोस्तों इसमें बोल्ट वाला है, तो यह अच्छा रहता है दोस्तों और टूटने का खतरा भी नहीं रहता है। पीछे की लाइट काफ़ी अच्छी है और इंडिकेटर की जो लाइटें हैं वो काफ़ी अच्छी हैं दोस्तों। इसमें आरपीएम है जो 540 पीटीओ के, जो आरपीएम 540 के हैं। और आगे भागने की क्षमता दोस्तों इसमें 34.2 किलोमीटर प्रति घंटे की है
और पीछे भागने की दोस्तों 15.6 किलोमीटर प्रति घंटे की है। दोस्तों इसकी लंबाई है दोस्तों इसकी 3320 mm और चौड़ाई है इसकी 1705 mm। इसका वजन है दोस्तों 19 क्विंटल 15 किलो इसका वजन है दोस्तों। और इसमें जो ब्रेक है वो सूखे डिस्क ब्रेक का प्रयोग किया गया है। इसमें साइलेंसर काफ़ी अच्छा है और इसमें काफ़ी अच्छी आवाज़ आती है। और यहाँ पर कवर भी दिया हुआ है, इससे अल्टरनेटर ख़राब नहीं होता है पानी से, काफ़ी अच्छा है। और एयर क्लीनर भी इसका थोड़ा स्टाइलिश है और अलग लुक है इसका भी अच्छा है काफ़ी। और यहाँ पर आप टेफे देख सकते हैं, यहाँ पे इसमें मॉडल है, कब इसमें बना था ट्रैक्टर, पूरी जानकारी इसमें दी हुई है दोस्तों जैसा कि आप देख रहे हैं। और इसमें बैटरी है दोस्तों 12 वोल्ट की इसमें बैटरी है। और बैटरी के ऊपर ये रबर लगे हुए हैं, रबर के कवर जो काफ़ी अच्छा रहता है, फॉल्ट नहीं होता है। और बहुत ही अच्छे कवर्स हैं, इसमें कवर्स भी काफ़ी अच्छे ग्राफिक्स दिए हुए हैं दोस्तों। इसमें एमरॉन की इसमें बैटरी है और ऊपर जो हैंडल लगा हुआ है इससे हिलती डुलती भी नहीं है। इसके डीजल की टैंक की कैपेसिटी की अगर बात करें तो 47 लीटर का डीजल टैंक का कैपेसिटी टैंक है इसमें। और यह ट्रैक्टर दोस्तों रोटावेटर, कल्टीवेटर, रिपर और बुआई के लिए सबसे अच्छा ट्रैक्टर माना गया है। और यह खासकर अंगूर की खेती के लिए, मूंगफली, कपास की खेती के लिए सबसे अच्छा है। और रेतीली ज़मीन में दोस्तों बुआई के लिए यह ट्रैक्टर अच्छा माना गया है दोस्तों। इस ट्रैक्टर की एक खासियत और है दोस्तों, यह बहुत कम डीजल खाता है। जे सीरीज़ में 245 ट्रैक्टर बहुत कम डीजल खपत वाला इसका इंजन है दोस्तों। इंजन काफ़ी अच्छा है, DI इंजन है और 2700 सीसी है दोस्तों। और इसका जो टर्निंग रेडियस है दोस्तों 2800 mm, 2800 mm की जगह में यह ब्रेक पर घूम जाता है दोस्तों। घूमने की अच्छी इसमें mm बहुत काफ़ी कम है, कम जगह में यह अच्छा घूमता है दोस्तों। इस ट्रैक्टर की लिफ्ट की कैपेसिटी है दोस्तों 1700 किलो, 1700 किलो लिफ्ट, इसमें लिफ्ट की अच्छी कैपेसिटी दी गई है दोस्तों। इसमें जो पीछे की लाइट दे रखी है दोस्तों काफ़ी चौड़ी है और रात के समय में अच्छा उजाला देती है दोस्तों। और रात को भी आप आसानी से अच्छा काम इसमें कर सकते हैं दोस्तों। इस ट्रैक्टर की कीमत है दोस्तों 6,45,000, जो अलग अलग राज्यों में 5-10 हज़ार का डिफरेंस हो सकता है। तो किसान दोस्तों, वीडियो के रिलेटेड आपके कोई प्रश्न हो तो कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताना। दोस्तों वीडियो अच्छा लगा हो तो वीडियो को लाइक कीजिएगा और अन्य किसान भाइयों तक ज़रूर शेयर करें। तो दोस्तों हम मिलेंगे नए वीडियो में नए टॉपिक के साथ। मुझे दीजिए इजाज़त। अपना किसान, बदलते भारत की शान।